हेलो गाइस, वेलकम बैक टू नेशनल मोटर गैरेज। आज हमारे वर्कशॉप पे आई है रेंज रोवर इवॉक। कस्टमर का कंप्लेंट था कि इंजन में से काफ़ी अनयूजुअल नॉइज़ आ रही थी। इंस्पेक्शन के बाद हमें पता चला कि फ़ैन बेल्ट कम्प्लीटली ऑन आउट हो चुका था और टेस्टनर जाम होने की वजह से बेल्ट प्रॉपरली ऑपरेट नहीं कर पा रहा था। इसलिए हमने इसे रिप्लेस कर दिया है। हमने इसके टेस्टनर को भी रिप्लेस किया, हमने इसके फ़ैन बेल्ट को भी रिप्लेस कर दिया है। इसके अलावा मीटर पर वाटर इन फ्यूल वार्निंग शो हो रही थी। हमने इसका डीजल फिल्टर ओपन करना स्टार्ट किया। अगर ये वार्निंग शो हो रही है तो इसका मतलब या तो आपके डीजल फिल्टर में थोड़ा पानी चल गया है या फिर आपकी डीजल टैंक में पानी चल गया है। हमें इसमें कोई भी वाटर का साइन नहीं मिला, लेकिन डीजल फिल्टर के नीचे लगने वाले वाटर डिटेक्शन सेंसर मॉइस्चराइज़र की वजह से एरर थ्रो कर रहा था। हमने सेंसर को अच्छे से ड्राई क्लीन किया, रीफिट किया और सिस्टम रीसेट किया। अब गाड़ी एकदम स्मूथ, नॉइज़ फ्री और पहले की तरह परफेक्टली रनिंग कंडीशन में रेडी है।